प्यारे बच्चों, पीवीएम ई लर्निंग यूट्यूब चैनल में आपका इस्तकबाल है। आज हम हिंदी संयुक्त इस किताब की पहली कविता सोंधी सुगंध इसकी शुरुआत करते हैं। इसके कवि है डॉक्टर कृपाशंकर शर्मा। कवि का परिचय कुछ इस तरह से है। कृपाशंकर शर्मा अचूक ये तखल्लुस है। ये 1949 को एटा उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ। डॉक्टर कृपाशंकर शर्मा उर्फ अचूक हिंदी अदब के मुख्तलिफ शोबों में लिखते रहे हैं। आपके गीत, गज़ल, नज़में इनमें शामिल है। इनके साथ साथ आपने बच्चों के लिए कहानियां, नज़में भी तहरीर किए हैं। इस कविता के संबंध में मैं कुछ अर्ज करूंगा। इस नज़म का मरकजी ख्याल कुछ इस तरह से है कि कृपाशंकर जी ने अपने पेश किए गए गीत में बारिश की मंजर कशी की है। बारिश में कुदरत की मुख्तलिफ शक्लें, दरख्त, पौधे, दरिया, तालाब वगैरह में होने वाली तब्दीली का बयान दिलकश तरीके से किया है। चलो प्यारे बच्चों, हम नज़म की शुरुआत करते हैं। सोंधी सुगंध। सोंधी सुगंध का मतलब क्या है? बारिश के मौसम की आमद पर बारिश के कतरे जमीन पर गिरने लगते हैं। बारिश जमीन पर गिरती है और मिट्टी को छू लेती है, जिसकी वजह से मिट्टी की खुशबू आने लगती है, और ऐसी खुशबूदार मिट्टी को ही सोंधी सुगंध कहते हैं। सोंधी सोंधी सी सुगंध माटी से बोली, बादल बरस गया, धरती ने आंखें खोली। माटी कहते हैं मिट्टी को और धरती कहते हैं जमीन को। यह खुशबू मिट्टी से बातें कर रही है। यह खुशबू मिट्टी से बातें करने लगती है कि बादल ने बारिश बरसा दी है, जिसके सबब ही जमीन फूल चुकी है। जैसे ही बारिश रुक जाती है, वो आंखें खोलती है। चारों ओर हुई हरियाली, कहे मयूरा, सदियों का जो सपना है हो जाए पूरा। मयूरा कहते हैं मोर को। मोर को बारिश का मौसम बहुत पसंद होता है। बारिश बरसने के बाद उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता। वो बारिश के मौसम में ये कहते हुए भी खुश होता है कि चारों तरफ हरियाली छा गई है। चिलचिलाती गर्मी की वजह से जमीन बंजर हो गई थी। अब्र आलूद बारिश के बाद जमीन ने जैसे हरी पोशाक पहन लिया हो, और इस तरह से उसका ख्वाब, उसका सपना पूरा हो गया है। एक यहां पर नहीं अकेला, होंगी टोली, सोंधी सोंधी सी सुगंध माटी से बोली। आगे मोर हमें ये बताना चाहता है कि तमाम मखलूक जमा हो रहे हैं और अपनी खुशी का इजहार कर रहे हैं, और बारिश के मौसम के इस खुशगवार मौसम में कोई भी तन्हा नहीं रहना चाहता है। ये खुशबू मिट्टी से कह रही है। बाग बगीचे ताल तलैया सब मुस्काए। ताल तलैया छोटे बड़े तालाब को कहते हैं। बारिश की आमद पर कुदरत का हर एक हिस्सा मुसर्रत बख्श हो गया है, खुशगवार हो गया है। खेत, खलियान, बागात सब मुस्कुरा रहे हैं। वैसे ही बारिश की वजह से छोटे बड़े तालाब सब मुस्कुरा रहे हैं, क्योंकि कई सालों से उनमें पानी नहीं था। बारिश की वजह से अब उनके अंदर भी पानी समा गया है। झूम झूम कर मस्ती में तरु गीत गाए। तरु कहते हैं पेड़ को, दरख्त को। बारिश के मौसम में दरख्त भी अपनी खुशी में मुस्कुरा रहे हैं। ऐसे लगता है वो खुशी के गीत गा रहे हों। मस्त पवन ने अब खोली है अपनी झोली। बारिश से हवा भी, पवन कहते हैं हवा को, हवा भी खुशकुन है। उसने खुशी के मारे अपनी ठंडी हवा की झोली खोली है, जिससे वो और ज्यादा खुश है। सोंधी सोंधी सी सुगंध माटी से बोली। वो खुशबू खुशबूदार मिट्टी से कह रही है कि हर जगह इस वक्त बारिश का जिक्र है।
और बारिश में हर जगह एक महक है। सागर का जो था मंसूबा सफल हो गया। सागर कहते हैं समंदर को। बारिश की आमद से समंदर की खुशियां मनाने का जो मंसूबा था वो भी कामयाब हो गया है। ये खुशी के मारे फूल गया है, लबालब हो गया है, खुशियों की दुनिया में आकर स्वयं खो गया। स्वयं कहते हैं खुद को। बारिश के मौसम में समंदर अपनी खुशी की दुनिया में ही कहीं खो गया है। वो अपनी लहरों के साथ ही रक्स कर रहा है। धरती ने श्रृंगार किया फिर माते रोली। तो रोली कहते हैं हल्दी को। जमीन ने बारिश के त्योहार के लिए खुद को सजा लिया है। जैसा कि जमीन अपने सर हल्दी लगा ली हो, माते कहते हैं सर को, यह जमीन ने अपने जिस्म पर सब्ज कपड़े पहन रखे हैं। सोंधी सोंधी सी सुगंध माटी से बोली। ये खुशबू मिट्टी से कह रही है, मिट्टी से बातें कर रही है। पावस का मधुमास आस विश्वास बढ़ाता। मौसम बहार में जिस तरह दरख्तों पर नए पत्ते और फूल आते हैं, उसी तरह बारिश का मौसम भी जमीन, तालाब सबको खुश कर देता है, यानी सबको सजा देता है, जिसकी वजह से हर जगह खुशी फैल जाती है। बारिश का मौसम हर इंसान के जहन में उम्मीद और एतमाद को भर देता है। नतमस्तक होकर अचूक पद पुष्प चढ़ाता। नतमस्तक कहते हैं झुकना, पुष्प कहते हैं फूल को। यानी यहां पर शायर भी बारिश की इस नेमत से अछूते नहीं है। वो भी बारिश के मौसम के सामने झुक जाते हैं और उनका इस्तकबाल फूल पेश करके करते हैं। सदा सदा से चलती आई हंसी ठिठोली। यह हर साल आने वाला जश्न है, का त्योहार है। बारिश जो है वो एक जश्न का त्योहार है। बारिश का सदियों से खैर मकदम किया जाता रहा है। लोग, चरिंद, परिंद सदियों से बारिश की आमद पर खुश हैं और होते रहेंगे। ये हंसी खुशी हमेशा के लिए जारी वो सारी रहेगी। सोंधी सोंधी सी सुगंध माटी से बोली। ये खुशबू मिट्टी से बातें कर रही है और यही कह रही है। ये जो कविता है ये एक गीत संग्रह से लिया गया है। वो गीत संग्रह का नाम है नदी उफान भरे। प्यारे बच्चों, इस तरह से आज हमने डॉक्टर कृपाशंकर शर्मा की कविता सोंधी सुगंध, इसके बारे में हमने पढ़े और उसकी तशरीह भी समझे। आपका शुक्रिया, धन्यवाद।